सोचो, एक ऐसी दुनिया जहां पानी सब कुछ मिटा देने पर आ चुका हो, शहर डूब रहे हो, लोग जिंदा रहने के लिए लड़ रहे हो और एक गलती पूरी ह्यूमैनिटी को खत्म कर सकती हो। आज हम बात करने वाले हैं कोरियन साई-फाई डिजास्टर मूवी द ग्रेट फ्लड 2025 की, जिसमें सिर्फ फ्लड नहीं, इंसान की गलती, लालच और साइंस का डार्क साइड दिखाया गया है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना, क्योंकि लास्ट में ऐसा ट्विस्ट आता है जो दिमाग हिला देता है। मूवी की शुरुआत होती है फ्यूचर कोरिया से, जहां क्लाइमेट चेंज कंट्रोल से बाहर हो चुका है। बारिश रुकने का नाम नहीं ले रही, समंदर का लेवल इतना बढ़ चुका है कि आधे से ज्यादा शहर डूब चुके हैं। गवर्नमेंट ने कुछ हाईटेक सेफ जोन्स बनाए हैं जहां सिर्फ सिलेक्टेड लोग ही रह सकते हैं। बाकी लोग या तो फ्लडेड शहर में फंसे हुए हैं या फिर रिफ्यूजी कैंप्स में।